मिस्टर ताकिद बाबू प्लीज पिक अप द कॉल। ताकिद बॉस आपका फ़ोन आया है। मम्मी फ़ोन कर रही है, ताकिद बाबू प्लीज पिक अप द कॉल। ताकिद बाबू आपकी मम्मी फ़ोन कर रही है, प्लीज पिक अप द कॉल। बहुत ही जोरी बात करनी है, ताकिद बाबू प्लीज पिक अप द कॉल। प्लीज फ़ोन को रिसीव करें और बात करें प्लीज।